तुम्हें कोनो देखावा कहीं ना आगे लोग आज लगा ये भी है खाली है अच्छा फोटो लगा रखे तो बनाने के लिए देखो हम बोलते तो नहीं देगा यहाँ में ওইটা খালি জায়গাটা আর उसमें লাগাবো তো এটা হ্যাঁ তো इस तरह से बना तीन ওটা বাস করতে চলে যাবে এটা তো বহুত ওটা ঠিক আছে দিন করতে बहुत बार हो गया नीचे ना जो इसको बनाना चाहते हैं थोड़ा दूर से बोल रहा और क्लियर आवाज सुनेगा हेलो गाइस हेलो ब्लॉग बनावट में ऐसा तो এখন ऐसा करके ले ऐसा करके